कॉन्सेप्ट होता है 3D प्रिंटिंग करके, जो इस इंडस्ट्री के लिए बहुत प्रेवलेंट है। ये 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी आज की नहीं है, बहुत टाइम पहले की है, बट ये बूम आज कर रही है। ये क्या है कि ये स्पेसिफिक, जैसे हमारे प्रिंटर्स होते हैं, हम प्रिंटर से हमें आदत है, हम प्रिंट आउट निकालते हैं। कुछ और आप एडवांस करेंगे तो प्रिंटर्स से आप छोटे छोटे आप स्ट्रक्चर्स निकाल सकते हैं। लेकिन आज के ज़माने में लोग बिल्डिंग्स बना रहे हैं, उसको 3D प्रिंटिंग बोलते हैं कि उस टेक्नोलॉजी से आप एक टॉय से लेके एक बड़ी सी इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों तक आप इस 3D प्रिंटिंग से क्रिएट कर सकते हैं।